Hello students, welcome to our channel Fisheries Science Education. So today we are here with our fourth part of our series. We have started our new subject, that is freshwater aquaculture, and today's topic is carp culture, and the content of this topic has been taken from the handbook of fisheries and aquaculture. So this topic is very important for our exam purpose. So before starting our video, if you are new to this channel, do subscribe to our channel. Also, you can follow us on our Instagram page, where we are posting lots of fisheries related posts and many more updates. And also you can join our Telegram channel for notes in PDF formats, and also we are conducting quizzes there. So do join our Telegram channel. So now let's start our video. So this topic I have divided into two parts. So this is the first part of carp culture. So first of all, we will see the introduction of carp culture. So carp culture in India was restricted only to backyard pond in West Bengal and Orissa. That was in 1950s. So this carp culture, it was only till the backyard pond in West Bengal and Orissa, and this carp culture was not commercially started. तो ये जो carp culture था वो commercially start नहीं हुआ था as a culture, but in peoples from West Bengal and Orissa, they used to culture this species in their backyards, and all this was till 1950s. And then there was the advancement in carp breeding, that is induced breeding through hypophysation, and this happened in 1957. So before 1950s, people used to culture this species in their backyards, but after there was an advancement in carp breeding, that was the induced breeding through hypophysation, then people started doing this carp culture in commercial basis. तो ये जो carp culture है वो जो 1950s से पहले सिर्फ backyards में हुआ करता था in West Bengal and Orissa, but after 1957 जब advancement हुआ, development हुआ carp culture का, carp breeding का, तभी इस culture को commercially लोग करने लगा. एंड ये सब हुआ 1957 में, जब induced breeding of carp developed हुआ, जिसे hypophysiation भी बोला गया है. So faster development and refinement through research, and that was done by CIFRI, Central Inland Fisheries Research Institute. तो ये सिफरी था, उसने ये जो carp culture पर बहुत ही research किया, और जो इसका development है वो fast कर दिया. And then Composite Fish Culture and Seed Production Research Project was launched by ICAR through SIFRI at Barakpur 12 centers, and it was in 1984. So 1984 में जो ICAR है उसने एक project लॉन्च किया Composite Fish Culture और Seed Production और SIFRI के थ्रू, और वो operated हुआ at 12 center in our country to increase the carp farming in our country, ताकि जो carp culture है वो हमारे country में increase हो. इसीलिए ICAR ने एक project launch किया Composite Fish Culture and Seed Production, SIFRI के through हुआ था, और ये operate हुआ था 12 centers में. And then Seed Rearing Grow Out Culture, it was the main component of कल्चर. तो इस carp culture का seed rearing और grown out culture था, वो main component था इस culture का. So now this is the technical words which is used here. So ये सारे words हम repeatedly use करेंगे, तो इसका meaning है वो हमें जानना थोड़ा important है. So first is spawn or hatchling. So it is a first stage from which our fish starts growing. So this spawn or hatchling, it is a small size which is 6 to 8 millimeter. Further, it is culture to fry, which is 8 to 30
millimeter. Then after fry, then semi-fingerling, which is 30 to 50 millimeter. And after semi-fingerling, a fingerling, which is 50 to 100 mm. तो पहले जो स्पॉन होगा उसे हम कल्चर करेंगे, तब वो फ्राई में कन्वर्ट होगा. जो स्पॉन था वो 6 to 8 mm हुआ, और फर्दर उसमें ग्रोथ हुआ तो वो फ्राई में चेंज होगा, वो 8 to 30 mm. एंड फर्दर इफ इट इज़ ग्रोइंग देन इट इज़ सेमी फिंगरलिंग विच इज़ 30 to 50 mm. एंड आफ्टर इट इज़ कन्वर्टिंग इंटू फिंगरलिंग विच इज़ 50 to 100 mm. So and this is the feeding habit of our carp. So here in photo you can see it is a carp polycultured. So here polyculture means a culture of more than two species. तो इस फोटो में एक IMC इंडियन मेजर कार्प है और एग्जॉटिक कार्प है. तो इंडियन मेजर कार्प मीन्स कटला रोहू एंड मृगल, और एग्जॉटिक कार्प मीन्स सिल्वर कार्प, ग्रास कार्प और कॉमन कार्प. यू कैन सी हियर दिस कटला, it is on the top, so it is a surface feeder. Then rohu, it is the middle feeder, mid column feeder. And then mrigal, it is the bottom feeder. So same you can see in exotic carp also, the silver carp is a surface feeder. And then grass carp, it is a column feeder, mid column feeder, which feeds on aquatic vegetation. And a common carp, it is a bottom feeder. तो इसमें जो IMC में कटला है वो सरफेस फीडर, रोहू इट इज़ अ मिड कॉलम फीडर, मृगल है वो बॉटम फीडर है. एंड एग्जॉटिक कार्प में सिल्वर कार्प है वो सरफेस फीडर है, ग्रास कार्प है वो मिड कॉलम फीडर है, और कॉमन कार्प है वो बॉटम फीडर है. सो इन कार्प कल्चर इट इज़ डिवाइडेड इंटू फर्स्ट नर्सरी पॉन्ड. इन नर्सरी पॉन्ड दिस पॉन्ड इज कल्चर टू फ्राई. ओके, स्पॉन जैसे जैसे ग्रो होगा तो वो फ्राई में कन्वर्ट होगा, और इसका जो ग्रोथ होगा वो नर्सरी पॉन्ड में होगा. एंड देन रियरिंग पॉन्ड, सो इन रियरिंग पॉन्ड फ्राई टू फिंगरलिंग, सो फ्राई विल बी फर्दर ग्रोन इन टू फिंगरलिंग इन रियरिंग पॉन्ड. एंड देन ग्रो आउट पॉन्ड, इन ग्रो आउट पॉन्ड फिंगरलिंग टू मार्केटेबल साइज, तो फिंगरलिंग होगा वो मार्केटेबल साइज में फर्दर ग्रोथ होगा, ये ग्रो आउट पॉन्ड में होगा. ओके, नर्सरी पॉन्ड, रियरिंग पॉन्ड एंड ग्रो आउट पॉन्ड, द थ्री पॉन्ड वी आर यूजिंग इन कार्प कल्चर. सो इन दिस पार्ट वी विल स्टडी only about nursery pond, and in further next part of carp culture we will study about rearing pond and grow out pond. Okay, so in this video we will continue only nursery pond. So nursery pond management, it is a similar management of food and feeding habit in initial stage. So nursery pond mein jo स्पॉन हो गए उसका जो फीडिंग हैबिट होगा वो सिमिलर होगा. एज वी हैव सीन बिफोर दैट देर इज़ अ डिफरेंट फीडिंग हैबिट्स ऑफ इंडियन मेजर कार्प एंड एग्जॉटिक कार्प. तो ये स्टार्टिंग स्टेज में जो फीडिंग हैबिट होगा वो ऑलमोस्ट सिमिलर होगा. एंड देन इन नर्सरी फेज व्हाट हैपेंस दैट 3 to 4 days old spawn, which is 5 to 6 mm, it is reared for 15 to 20 days and it grows to fry stage. Nursery pond mein jo 3 to 4 days old spawn hoga wo 5 to 6 mm hoga, usse hum 15 to 20 days tak rear karenge ya fir culture karenge, fir wo fry stage mein convert hoga, growth hoga uska fry stage mein. Okay, so in larva or hatchlings a stored yolk is absorbed in 3 days, so feeding is important in transition phase, so yolk to natural feeding. So the larva has a stored yolk which acts as a food when they don't have a natural feed. So this yolk will absorbed in 3 days only. So as soon as this yolk get absorbed, that larva or hatchling needs natural food. So during this transition phase it is very important to note the feeding of this larva, because if we have not given a feed properly at that time, then we have high chance of getting the mortality in this stage. So during this stage of feeding process is also getting important.
इस स्टेज में जब लार्वा होगा जिसमें स्टोर योक होगा वो 3 डेज में एब्जॉर्ब हो जाएगा, तो आफ्टर 3 डेज उसे फीड चाहिए होगा, तो उसे उस टाइम पर अगर फीड मिलेगा तो उसका फर्दर ग्रोथ होगा, बट अगर उस टाइम पर जो उसे फीड नहीं मिला तो उसमें मॉर्टेलिटी आएगी. दिस इज डन इन अर्थन पॉन्ड विच इज 0.02 to 2.1 hectare एंड इट्स डेप्थ इज 1 to 1.5 meter. ओके, तो ये जो नर्सरी फेज होगा, जो नर्सरी पॉन्ड होगा, वो हम अर्थन पॉन्ड में भी कर सकते हैं या फिर स्मॉल एनक्लोजर सच एज केज कल्चर और पेन कल्चर में भी कर सकते हैं. तो अर्थन पॉन्ड मीन्स ये जो फोटो में दिया गया है, ये सिमिलर स्ट्रक्चर होगा, उसे हम अर्थन पॉन्ड बोलेंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्री स्टॉकिंग मैनेजमेंट. सो इन दिस फर्स्ट इज कंट्रोल ऑफ एक्वेटिक वीड्स. सो बिफोर स्टॉकिंग अवर सीड्स वी हैव टू प्रिपेयर अवर पॉन्ड. सो इन पॉन्ड वी हैव टू कंट्रोल अवर एक्वेटिक वीड्स. सो एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर इन previous part about the pond management, so same it is the control of aquatic weeds. So there are usually 3 process how we can control our aquatic weeds, which is manual or mechanical process, biological process and chemical process, as we have discussed earlier. तो ये एक्वेटिक वीड्स को कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. तो पहला हमारा कंट्रोल मेजर्स है मैन्यूअल और मैकेनिकल मेथड. सो इन दिस मैन्यूअल and mechanical method, if floating weeds are there, then we can remove it by dragging with ropes, and if it is marginal weeds, then we can remove it by sickle, racks and hooks, and if it is submerged, we can remove it by winch or weed cutter, etc. तो ये सारे मैन्यूअल मेथड्स है हाउ वी कैन रिमूव और एक्वेटिक वीड्स. एज शोन इन डायग्राम यू कैन सी दैट फर्स्ट फोटो इज ऑफ फ्लोटिंग वीड्स. यू कैन सी देयर इट इज दे आर ड्रैगिंग इट विद द रोप टू रिमूव द फ्लोटिंग वीड. पिक्चर यू कैन सी दे आर रिमूविंग द सबमर्ज्ड वीड एंड दिस इज द वीड कटर. सो नेक्स्ट मेथड इज बायोलॉजिकल मेथड. सो इन बायोलॉजिकल मेथड वीड eating fishes such as grass carp, gourami, common carp, tilapia, etc. are introduced in our pond. So in this grass carp, if we have 1 hectare pond, then we have to introduce 150 to 200 kg grass carp to our 1 hectare pond. And if we are using tilapia, then at least in 1 hectare pond, we have to stock 1000 numbers of tilapia. And this is the biological process. In chemical process, weedicide, algicides, and 2,4-D delapen, which is for emergent weeds and grasses. If our pond is having emergent weeds or grasses, then we have to apply 2,4-D delapen to our pond. And if our pond is having a submerged weed, then simozine diurone 3 anhydrous ammonia, which is 20 ppm normality, and if we are having floating weed, then paraquat 1.1. okay, so these are all the chemicals name which we can use. So after controlling the aquatic weed, we have to remove the weed fishes. So fishes which is predatory fishes or unwanted fishes, we have to remove from our pond. So to remove this unwanted fishes, we are using many toxics which we have discussed in our last part. So same, first is Mahua oil cake. Mahua, which is also a scientific name, is Bassia latifolia. So it has 4 to 6% saponin, and it enters the respiratory system and hemolyzes red blood corpuscles, and it is plant origin, and the dose is 2,000 to 25,000 kg per hectare, and we have to do this before 3 weeks before seed stocking. Okay, तो पहला हमारा toxic है Mahua oil cake. Mahua का साइंटिफिक नेम है बेसियल लेटिफोलिया, एंड उसमें 4 to 6% सेपोनिन है, और ये टॉक्सिक फिशेस के रेस्पिरेटरी सिस्टम पर अटैक करेगा, और उसका जो रेड ब्लड कॉर्पसल्स है उसे हीमोलाइसिस करेगा, एंड दिस इज द प्लांट ओरिजिन, एंड डोज वी हैव टू अप्लाई 1000 to 25,000 kg per hectare. और ये जो डोज
है ये हमें जब स्टॉकिंग करनी है उसके 3 वीक पहले डोज अप्लाई करना होगा. सो सेकेंड इज डेरीज रूट पाउडर. सो इट हैज़ द एक्टिव इंग्रेडिएंट कॉल्ड रोटेनॉन विच इज़ ओनली 5% प्रेजेंट इन दिस एंड इट इज़ ऑल्सो अ प्लांट ओरिजिन एंड इट इज़ इफेक्टिव फॉर शेलो पॉन्ड्स विच इज़ 1 to 1.5 meters इन हॉट सनी डेज विच इज़ 25 degrees Celsius एंड इट ऑल्सो डैमेजेस रेस्पिरेटरी सिस्टम सेम एज वी हैव सीन इन मोबाइल केक एंड डोज वी हैव टू अप्लाई इज 15 to 20 kg per hectare फॉर 4 to 12 days. ओके सो इन डेरीज रूट पाउडर हमने देखा इसमें जो एक्टिव इन्ग्रीडियंट है उसे रोटेनॉन है, रोटेनॉन बोलेंगे और इट इज़ प्रेजेंट इन 5%. तो ये 5% में प्रेजेंट है और ये भी प्लांट ओरिजिन टॉक्सिक है. शेलो पॉन्ड होगा 1 to 1.5 meters का, उस पर ये ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा और ये भी रेस्पिरेटरी सिस्टम को डैमेज करेगी फिशेस के और इसका डोज होगा 15 to 20 kg per hectare. ओके और ये जो क्यूब रूट पाउडर है वो सीफा ने सजेस्ट किया था कि ये जो क्यूब रूट पाउडर है उसमें 9% रेटिनॉन है एंड इफ़ वी विल अप्लाई इट इन 25 kg per hectare देन इट विल बी द बेस्ट फॉर आवर कार्प कल्चर एंड ऑल्सो वी कैन स्टॉक आवर कार्प कल्चर ऑन 8th day आफ्टर वी हैव अप्लाइड दिस टॉक्सिक. ओके सो नेक्स्ट इज ब्लीचिंग पाउडर एंड इट इज नॉट अ प्लांट ओरिजिन, इट इज़ आर्टिफिशियल. सो इफ वी आर अप्लाइंग दिस ब्लीचिंग पाउडर विथ 30% क्लोरिन एट 350 kg per hectare then we can kill our fish and in that we chlorine is present in 10 ppm. or if we are applying 100 gram urea and after 18 to 24 hours 175 gram bleaching powder, then we can, it is also an equally effective. And then fourth is anhydrous ammonia which we have to apply it 20 to 25 ppm. okay so this was all our fish toxics which is used to kill the fishes in our pond. Then next, after removing the unwanted or predatory fishes, we are correcting our soil. So it is done to maintain the pH. So pH maintain करने के लिए हम ये soil correction करेंगे. So in this liming is done here. तो liming करेंगे. For liming, for soil, if we have to use क्विक लाइम एंड फॉर वाटर एग्रीकल्चर लाइम, डोलोमाइट और कैल्साइट. सो हियर आर द पीएच लेवल, सॉइल मीडियम एंड लाइम एप्लीकेशन रेट इज गिवन. तो अगर जो पीएच लेवल होगा 4 to 4.5 होगा तो जो हमारी सॉइल होगी वो हाईली एसिडिक होगी. तो उसे करेक्ट करने के लिए हम 1000 kg per hectare लाइमिंग करेंगे. And then if our soil pH is 4.6 to 5.5, then it is medium acidic. And for correcting, we are applying 700 kg per hectare lime. And if the pH level is 5.6 to 6.5, then low acidic. And we have to apply 500 kg per hectare. And 6.6 to 7, it is neutral. For correcting, we are adding only 200 kg per hectare. After correcting our soil, we are providing fertilization to our pond. So it ensures major nutrition which is nitrogen, potassium and calcium. So in तीनों की जो desirable ratio है ये ही हमारा nutrition ensure करेगा कि हमारे pond में कितना nutrition है. So productivity of our pond is depended on productivity होगा वो NP ratio और NC ratio पर depend होगा. So desirable ratio of NP is 2:1 to 4:1 और NC का होगा 10:1 to 20:1. तो ये जो हमारा ratio है ये हमारी pond का productivity depend करेगा. तो जो हमारा major nutrient है नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम, यही हमारा पॉन्ड का जो प्रोडक्टिविटी है वो डिपेंड करेगा कि हमारा पॉन्ड में कितना प्रोडक्टिविटी है और हमारा पॉन्ड कितना फर्टाइल है,
कितना नेचुरल फीड प्रोड्यूस कर सके. सो फॉर फर्टिलाइजिंग अवर पॉन्ड वी आर यूजिंग काउडंग. सो काउडंग वी आर यूजिंग 10 टन्स पर हेक्टर बिफोर स्टॉकिंग और इन टू फेजेस. तो जो ये काउडंग है वो बिफोर स्टॉकिंग अगर हमें अप्लाई करना है तो 10 टन्स पर हेक्टर करेंगे और हम टू फेज में काउडंग को अप्लाई करेंगे. तो इन फर्स्ट फेज 2/3 अमाउंट इज अप्लाइड फॉर 15 डेज बिफोर स्टॉकिंग. इन सेकेंड स्टेज रिमेनिंग आफ्टर वीक ऑफ स्टॉकिंग. तो अगर हम टू फेज में काउडंग को अप्लाई कर रहे हैं हमारे पॉन्ड में तो इन फर्स्ट स्टेज 2/3 अमाउंट अप्लाई करेंगे विच इज़ बिफोर 15 डेज. स्टॉकिंग करने के 15 दिन पहले हम 2/3 अमाउंट अप्लाई कर देंगे और आफ्टर जब हमारा स्टॉकिंग हो जाएगा तो उसके एक वीक बाद हम जो रिमेनिंग पार्ट है हमारा काउडंग का वो सेकेंड फेज में अप्लाई कर देंगे. तो अगर हमें स्टॉकिंग के पहले काउडंग अप्लाई करना है तो हम 10 टन्स पर हेक्टर अप्लाई कर देंगे. ओके. सो इफ़ मोवा ऑयल केक इज़ यूज बिफोर देन 5 टन्स पर हेक्टर. तो अगर हमने फिश का टॉक्सिक देखा मोवा ऑयल केक का, तो अगर हमने तभी मोवा ऑयल केक यूज़ किया था तो जो काउडंग है वो हमें सिर्फ 5 टन्स पर हेक्टर अप्लाई करना होगा, क्योंकि जो मोवा ऑयल केक है वो भी हमारा एक मैन्योर के जैसा काम करेगा. इसीलिए इसमें हमें हमारा जो काउडंग है वो हाफ कर देना होगा, उसकी क्वांटिटी हाफ कर देनी होगी. और इफ़ वी आर यूजिंग अ पोल्ट्री मैन्योर देन एज रिक्वायर्ड वी कैन एडजस्ट अवर कंटेंट बिकॉज दिस पोल्ट्री मैन्योर हैज़ अ वेरी हाई कंटेंट ऑफ नाइट्रोजन. तो इसीलिए जो पोल्ट्री मैन्योर अगर हम अप्लाई करेंगे तो एज मच हमें जितना रिक्वायर्ड है उतना ही हम अप्लाई करेंगे. देन मिक्स्ड अगर हम पहले हमने देखा वो नेचुरल मैन्योर था, नेचुरल फर्टिलाइजेशन था, और इसमें हम देखेंगे मिक्स्ड फर्टिलाइजर, मतलब नेचुरल भी है और ऑर्गेनिक भी है और इनऑर्गेनिक भी है. तो ग्राउंडनट ऑयल केक एंड मस्टर्ड ऑयल केक प्लस डंग प्लस सिंगल सुपर फॉस्फेट एंड इट इज़ वेरी इफेक्टिव. इफ़ वी आर यूजिंग दिस इट इज़ वेरी इफेक्टिव फॉर अवर कार्प कल्चर. सो ग्राउंडनट ऑयल केक एंड मस्टर्ड ऑयल केक वी आर हैव टू यूज 750 kg पर हेक्टर, काउडंग 200 kg पर हेक्टर एंड सिंगल सुपर फॉस्फेट 50 kg पर हेक्टर. अ मिक्सचर ऑफ दिस ऑल टुगेदर वी कैन अप्लाई टू अवर पॉन्ड. सो दिस एप्लीकेशन इन 2 doses. तो इसका भी एप्लीकेशन 2 डोज में होगा. सो फर्स्ट डोज इन फर्स्ट स्टेज 2 to 3 days बिफोर स्टॉकिंग. तो 2 to 3 days बिफोर स्टॉकिंग वी हैव टू अप्लाई. एंड सेकेंड इफ़ रिक्वायर्ड ओनली इफ़ रिक्वायर्ड वी कैन अप्लाई इट आफ्टर स्टॉकिंग. देन रिमूवल ऑफ एक्वेटिक इंसेक्ट्स. तो आफ्टर वी हैव रिमूव्ड फिशीज देन वी हैव डन फर्टिलाइजेशन एंड देन जो एक्वेटिक इंसेक्ट्स है उसे हम रिमूव करेंगे. तो ये जो एनिसॉप्स बैक इंसेक्ट है ये कॉमन बैक स्विमर्स है इन नर्सरी पॉन्ड एंड दिस इज द कॉमन बैक स्विमर्स इन नर्सरी पॉन्ड एंड इट कॉजेज अ मच प्रॉब्लम टू अवर पॉन्ड. सो ये जो है इनफैक्ट ये कॉमनली हमारे नर्सरी पॉन्ड में फाउंड होता है, तो इसे रिमूव करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. ओके. सो टू रिमूव दिस वी आर यूजिंग सोप ऑयल इमल्शन एंड 18 kg पर हेक्टर चीप सोप प्लस 56 kg पर हेक्टर वेजिटेबल ऑयल 2 to 3 days बिफोर स्टॉकिंग. सो वी हैव टू अप्लाई दिस 2 to 3 days before stocking. Cheap soil 18 kg per hectare and vegetable oil 56 kg per hectare. This both we have to apply to our pond. And this this aquatic insects are there. It gets killed due to choking their gills. तो उसकी जो gills होगी वो choke हो जाएगी, इसीलिए वो breathing नहीं कर पाएंगी और वो kill हो जाएंगी. So and another we can use kerosene or diesel, which is kerosene if you are using then 100 to 200 liters per hectare and if diesel then 75 liters per hectare. And also we can use detergent which is 2 to 3 kg per hectare. Stocking management. Now we will see the stocking management. So how we can stock our
seeds. So seed acclimatization to pond water. So before stocking, the acclimatization of seed is very important. तो सीड का जो एक्लिमेटाइजेशन है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है. तो इन दिस फोटो यू कैन सी अ स्टेप इज गिवन हाउ वी कैन स्टॉक आवर सीड्स इन द पॉन्ड. सो इन फर्स्ट द फ्लोट और सील बैग इज इन रिसीविंग वाटर फॉर अबाउट 20 मिनट्स. तो ये जो बैग होगा वो हम अपने जो पॉन्ड का जो वाटर है उस पर हम फ्लोट करेंगे फॉर अबाउट 20 मिनट्स, ताकि जो हमारा टेम्परेचर है पॉन्ड का और जो अंदर बैग में जो सीड्स का टेम्परेचर है वो दोनों सेम हो जाए, मेंटेन हो जाए. And after 20 minutes, we have to open the sealed bags and add a little receiving water several times for about 30 minutes. So after 20 minutes, जब हमारा temperature maintain हो जाएगा, तब हम जो bag है उसकी seal open करेंगे and धीरे धीरे हम उसे tilt करेंगे, मतलब एक side से उसे tilt करेंगे और जो pond का पानी वाटर होगा वो हम बैग में डालेंगे धीरे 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 धीरे. एंड वी विल कंटिन्यू दिस फॉर 30 मिनट्स. एंड एज सून एज वी हैव डन, देन वी हैव टू ओपन द बैग एंड लेट द फिश स्विम आउट. ओके, सो धीरे धीरे जब हमारा पॉन्ड और बैग का जो वाटर है वो मिक्स हो जाएगा, तब हम धीरे धीरे जो बैग है उसको ओपन कर देंगे और इसमें जो फिश और सीड्स है पॉन्ड में स्टॉक कर देंगे. तो ये हमारा प्रोसेस था स्टॉकिंग का, हाउ वी कैन स्टॉक दी फिश. ओके, तो स्टॉकिंग डेंसिटी डिपेंड्स ऑन पॉन्ड प्रोडक्टिविटी एंड टाइप्स ऑफ मैनेजमेंट मेजर. तो स्टॉकिंग का जो स्टॉकिंग डेंसिटी है वो हमारे पॉन्ड प्रोडक्टिविटी और टाइप ऑफ मैनेजमेंट पर डिपेंड है. So it is done in earthen pond which is 3 to 5 million per hectare. Earthen pond or concrete pond, okay. So और earthen pond में हम 3 to 5 million seeds stock करेंगे per hectare में, जिसमें 30-40% survival होगा. और if better management, अगर हमने better management किया तो 10 मिलियन पर हेक्टर्स भी हम स्टॉक कर सकते हैं. और इन कॉन्क्रीट टैंक हम 20 मिलियन पर हेक्टर स्टॉक करेंगे हमारी सीड को, और उसमें 50-60% सर्वाइवल रेट होगा. एंड ग्रोथ और सर्वाइवल इज बेटर ऑफ मृगल देन रोहू एंड देन कटला. सो जो ग्रोथ और सर्वाइवल है वो मृगल में सबसे ज़्यादा होगा, देन रोहू देन कटला. And then third is post-stocking management. In post-stocking management, first supplementary feed. So, जो feed होगा हमारे seed के लिए उसमें जो protein content है वो 35-40% होना चाहिए. Fat है वो 4-6%. Carbohydrates है वो 22-26%. And vitamin B complex is 0.1%. Vitamin A is 200 mg/kg. Milk ग्राम पर केजी एंड विटामिन सी इज 600 मिलीग्राम पर केजी. सो दिस इज द प्रोपोर्शनल अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ऑफ ऑफ द न्यूट्रिशन विच शुड बी देयर इन अवर फीड. सो ट्रेडिशनल पाउडर मिक्सचर इज ग्राउंड नट ऑयल केक प्लस राइस ब्रैन. सो यूजुअली इन कार्प कल्चर दिस ट्रेडिशनल मिक्सचर ऑफ दिस पाउडर इज यूज विच इज इजिली अवेलेबल एंड ऑल्सो इट इज़ अ लो कॉस्ट. सो यूजअली दिस पाउडर इज यूज विच इज ग्राउंड नट ऑयल केक एंड राइस ब्रांड विच इज 1:1 ratio. देन फीड सप्लाई. सो इन फीड इज सप्लाइड इफ वी आर सप्लाइंग अ ड्राई फीड मिक्सचर देन इन टू फेज. सो इन फर्स्ट फेज 400% फीड ऑफ इनिशियल स्पॉन बायोमास फॉर 5 days. So here what it is saying that our initial spawn biomass is there. So we have to feed our spawn the 400% of their initial biomass. So how much initially the biomass of spawn was there, that 400% we have to feed them for 5 days. So here for example we have taken, if 1 million spawn weight is 1.5 kg, okay, so initial spawn biomass is 1.5 kg. So we have to
feed them 400% of that 1.5 kg biomass. So 1.5 is divided by 100 and their 400% is taken. So we are getting 6 kgs per million per day. Okay. तो इसमें क्या कह रहा है, सिंपल है कि जो हमारा स्पॉन का जो बायोमास है स्टैटिक में इनिशियल स्टेज पर जो स्पॉन का बायोमास है उसका 400% हमें फीड देना है. ओके, तो जो इनिशियल स्पॉन का बायोमास फॉर एग्जांपल हमने लिया 1.5 kg. ओके, तो जो स्टार्टिंग में जो बायोमास था, बायोमास मीन्स सिंपल फॉर अंडरस्टैंडिंग वी कैन से वेट. ओके, स्पॉन का जो वेट था वो 1.5 kg था स्टार्टिंग में. तो 1.5 kg का हम 400% निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 6 kg. ओके, तो जो 6 kg निकला उस तो 6 kg हमें फीड अप्लाई करना है हमारे पॉन्ड में. ओके, फर्स्ट स्टेज पर, और सेकेंड स्टेज में हमें 800% अप्लाई करना है. ओके, फर्स्ट में 400 किया, सेकंड में 800 किया सेम. तो इन सेकंड स्टेज वी हैव टू अप्लाई 12 केजीस पर हेक्टर, इन फर्स्ट स्टेज 6 केजीस पर हेक्टर. ओके, अंडरस्टैंड? सो दिस डेली सप्लाई, इफ वी आर सप्लाइंग डेली देन वंस इन मॉर्निंग और इन टू स्प्लिट्स देन मॉर्निंग और इवनिंग. ओके, सो सप्लाइंग बाय ब्रॉडकास्टिंग मेथड. So if we are supplying this by broadcasting method, then it is easily available for our seeds. Okay, then after 15 to 20 days, our size will become 25 milliliter and millimeter length, and then it is known as fry. Okay, after we have cultured this spawn for 15 to 20 days, then size will increase, which is 25 millimeter, then it is known as fry. Okay, so after our fry is ready, then we have to harvest it. Why harvesting? Because as soon as we have cultured our spawn to fry stage, then we have to transport this fry to rearing pond. Okay, where we will convert this fry to fingerling stage. So harvesting is done. So it is done in cool hours, which is morning or evening, and conditioning is also done to reduce stress. Okay, तो ये जो harvesting होगा वो cool hours में होगा, morning या फिर evening में जब temperature low हो तब, और conditioning होगा to reduce stress, ताकि stress reduce हो इसलिए हम conditioning करेंगे. तो conditioning कैसे करेंगे, we have to cap in hapa and in grounded condition for 2 to 3 hours, and the water is sprinkled at periodic interval. Okay, so the fish fry will, we have to keep that fish fry in a hapa and then in crowded condition for 2 to 3 hours, and at that duration of time we have to also sprinkle water. So why sprinkling this water? So we have to sprinkle this to minimize the fecal load. Okay, jo fecal matter hoga wo remove ho jayega, isiliye hame water sprinkle karte rehna hai. Okay, to jo hamara fry hai usko hum hapa mein rakhenge for 2 to 3 hours in crowded condition, मतलब भीड़ भाड़ वाली कंडीशन में हम अपने फ्राई को रखेंगे, और उस स्टेज में हम थोड़ा थोड़ा वाटर स्प्रिंकल करेंगे ताकि जो हमारा फीकल मैटर है वो रिमूव हो जाए और जो हमारा पैकेज होगा उसमें फीकल लोड कम आए. ओके, एंड देन वी हैव टू पैक इट इन अ पॉलीथीन बैग. तो पॉलीथीन बैग में हम उसे पैक करेंगे, एंड जो पैकिंग किया है उसमें 1/3 होगा वो हमारा वाटर होगा और 2/3 होगा वो हमारा ऑक्सीजन होगा. ओके, एज यू कैन सी इन दिस फिगर, सो फर्स्ट प्रेस आउट एयर फ्रॉम द इनसाइड एंड बबल ऑक्सीजन थ्रू वाटर. ओके, पहले हमने सारी एयर रिमूव कर दी, एंड देन वी आर putting the oxygen inside that bag, and then blow extra oxygen to inflate the bag and remove the pipe and tie the bag tightly. Okay, and then हमारा fill हो गया, उसके बाद हमने extra oxygen को remove किया और जो हमने pipe डाली थी वो remove कर दी और हमने bag को tie कर दिया, ऊपर से बांध दिया, and then this bag is ready for transport. Okay, तो ऐसे हमने हमारा bag
रेडी किया, जिसमें हमारा 1/3 था वो वाटर है और 2/3 है वो ऑक्सीजन है. ओके एंड देन इट इज़ रेडी फॉर 24 आवर्स जर्नी. फिर वो 24 आवर्स जर्नी के लिए रेडी है. एंड दिस बैग्स आर सपोर्टेड बाय टिन कंटेनर्स, बेम्बू बास्केट्स, पेपर कार्टून्स और नायलॉन बैग्स टू प्रिवेंट डैमेज. तो जैसे हम ये वाले फोटो में देखते हैं, ये हमारा बीच का है वो बैग है और ये सपोर्ट है. तो इन दिस यू कैन सी वी हैव सपोर्टेड अवर बैग विथ कार्टून्स. कार्टून्स तो ये जो बॉक्सेस हम कार्टून्स देखते हैं उससे सपोर्ट किया है ताकि जो बैग्स है वो हमारी डैमेज ना हो जाए. ओके ओके सो दिस वॉज इट फॉर अवर टूडेज video. This is the end of our first part and second part will be uploaded soon, so please stay tuned with us. Thank you so much. Happy learning.